My real name is Raghvendra. मैं स्कूल में था. मैं आई एम फ्रॉम बॉम्बे. सो वी डिडंट रियली हैव अ बैकग्राउंड ऑफ एक्टिंग और एक्टर्स इन आवर फैमिली. आई हैव टू बॉयज, वन इज 13, वन इज 9. हमारे ऊपर भी ये प्रेशर था कि ऑफिस आओ, तो मैं भी ऑफिस जाया करता था. मेरे लिए लाइफ आसान होती है बिकॉज ऑफ फैमिली. ज्यादातर लोग हीरो बनने आते हैं और सेलिब्रिटी बनने आते हैं. यू नो, यू हैव अ डिजायर टू एक्ट इज डिफरेंट देन दिस डिजायर टू बिकम अ सेलेब. ह्यूमर मतलब आपके डेली लाइफ का हिस्सा होना चाहिए. उन्होंने आपका शॉर्ट फॉर्म मतलब आपका पूरा नाम क्या है? काशीराम ईश्वरलाल केशव पंत उपाध्याय. ये मेरा नाम है. उसको हम जोड़ के ना कीकू बना दिया है. थ्री एसेंशियल क्वालिटीज टू बिकम अ सक्सेसफुल कॉमेडियन. थ्री एसेंशियल क्वालिटीज. First, be overweight. No, that's not a quality. But generally, three essential qualities would be ke you be happy-go-lucky, be easy on your life, don't take things too seriously, be alert, aware, and sometimes in our life we get busy with things, na? So our mind is also occupied in one destination, one goal, one ye. So you don't see the things happening around you. When you're doing comedy, being observing people is extremely important. Wherever you go, you'll meet like 15 different people. तो आप लोगों को देखें तो उनकी आदतें आपको दिखाई देगी और कुछ funny weird आदतें, बात करने का तरीका आपको अजीबोगरीब दिखेगा. पर आपको दिखेगा जब आप देखेंगे, वरना अगर आप माइंड से बिजी हैं आप देख भी नहीं पाएंगे. तो बींग अलर्ट एंड यू नो ऑब्जर्विंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई गेस दैट्स इट. मतलब बींग अ लिटिल अवेयर, अलर्ट, ऑब्जर्विंग एंड बी ईजी ऑन योर लाइफ. Essential qualities, I think. Yeah. If not comedy, what would Kiku Sharda be doing today? I was forced to be in my father's business. But if I was not successful in my in the acting fraternity, then I still would have been in the art field somehow. I have a lot of friends who are who studied with me and stuff. And someone is an editor, someone is kind of a director, someone somewhere. I would be working with one of these friends of mine. Because this field is something that I really love. I love telling stories and kahaniyan kehne ke liye yahi medium hai, filmein hai. To main kisi ke sath to kaam kar raha hota, kuch to kar raha hota. Brilliant. Next question. What is more challenging, performing a character role or being a stand-up comedian? Okay, this is a little technical, but I just feel that I don't call myself a stand-up comedian. I am not. I'm an actor. I like to create scenes. So I have 3-4 actors together. We kind of do a gag or whatever. Stand up is when you're directly talking to the audience one on one. I don't really enjoy that too much. Matlab enjoy it. I think I'm a little uncomfortable doing that. Mujhe lagta hai ki matlab directly matlab ek gag, ek space create kare, main characters create karna acha lagta hai mujhe. जैसे अब अगर जो भी कैरेक्टर्स मैं द कपिल शर्मा शो में भी करता हूँ, तो वो डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं. सम वन अ वुमन, सम यंग मैन, ओल्डर वुमन, ये वो, तो अलग अलग कैरेक्टर्स करते हैं. तो स्टैंड अप इज समथिंग दैट आई रियली एंजॉय. आई रियली एंजॉयड वॉचिंग कपिल शर्मा हिमसेल्फ डू वॉट ही डज, बट आई डोंट थिंक आई कैन डू इट एंड आई एम नॉट वेरी कंफर्टेबल डूइंग इट एज एन डायरेक्टली लुकिंग इन टू द ऑडियंस एंड जस्ट टॉकिंग टू देम. से अच्छा मैं अपने कलाकारों के साथ एक सीन क्रिएट करना चाहूंगा एंड दैट इज अ स्टोरी. या सो आई ट्रीट माई सेल्फ मोर एज एन एक्टर एंड स्टैंड अप इज नॉट रियली यू नो माई जोन. आई फील समटाइम्स. Which comedian inspires you the most in your life and why? Could be from anywhere. Anywhere. So I've seen a lot of, you know, as I was growing up, I used to watch a lot of British comedy. And I used to really enjoy it. I think Britishers have a very quirky sense of humor. Jo American humor bhi tara alag hai. British humor bada hi vichitra sa hai. Matlab ek DD's comedy show bhi aata tha. Wo bhi... पर जितना भी मैंने देखा है, आई लाइक लाइक अ जिम कैरी काइंड ऑफ स्टफ दैट जिम कैरी डज. एंड देन देर इज एडी मर्फी और एडम सैंडलर, बेन स्टिलर इन द न्यूअर जनरेशन. आई लव द काइंड ऑफ वर्क दैट ऑल दीज पीपल हैव डन. इन इंडिया आई हैव रियली एंजॉयड वॉचिंग परेश रावल जी डू द काइंड ऑफ स्टफ. या ही इज अ कंप्लीट एक्टर. आई रियली एंजॉयड लाइक बमन ईरानी. राइट.
because they've done like films like obviously Jaane Bhi Do Yaaro. These are cult films for me also, because there is a message through the film and it's funny. So sometimes when you go ekdam hardcore comedy na, it gets a little caricaturish sa ho jata hai. Wo main itna enjoy nahi karta. I think ek naam aur main lena chahungi is field mein, kyunki aaj humor special segment hum kar rahe hain. Johnny Lever saab ka, unhone bhi kaafi saal. Johnny sir ke saath to main abhi kaam kar raha hoon aur main itna मैं अभी आपको भी ये भी कहना चाहूंगा कि मैं जब बता रहा हूँ कि मैं अपने जब कॉलेज के दिनों में कॉपी करता था ना, तो जॉनी लीवर जी की एक ऑडियो कैसेट आती थी. राइट. उस समय ऑडियो कैसेट आती थी ना, तो ऑडियो कैसेट के उनका एक मिमिक्री की आइटम की पूरी एक टेप हुआ करती थी. तो पूरा ऑडियो कैसेट तो मतलब सब याद था मुझे. मुझे सब याद हो गए थे उनके जोक्स. मैं अपने स्कूल में स्टेज पे जाके वही जोक्स परफॉर्म किया करता था. टुडे ऑल्सो आई टेल जॉनी सर के सर आई मीन टुडे आई एम वर्किंग विथ यू. But you know, I've really grown up watching all your stuff and all the comic stuff that you've done. Yeah, I mean, he is a legend, yeah. In absolutely. This field, yeah. Kiku, last question, chota sa. If you find a genie who grants you 3 wishes, what would these be? It's very open-ended. 3 wishes. We want you to talk more. Good health for my parents. With age, obviously, there are certain things that आज उनको देखता हूँ तो यही लगता है कि बस मतलब किसी तरह हेल्दी रहें और जितनी लाइफ है उसमें हेल्दी तरीके से गुजार लें. एंड या मतलब विथ वॉट एवर आई हैव डन इन माई लाइफ टूडे, आई जस्ट वॉन्ट दैट द किड्स ऑल्सो काइंड ऑफ ग्रो अप टू बी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन. राइट. मतलब आप अच्छा काम करो, ये करो, वो करो, आप बहुत बड़े बनो ना बनो, उस सब का कोई प्रेशर नहीं है. खाली वही है कि कुछ गलत ना करें जीवन में, बड़ा अपना अपना सिंपल तरीके से अपने लाइफ लीड करें. एंड जस्ट बी अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, हैव अ गुड लाइफ, दैट्स अबाउट इट. बाकी जीनी से अगर कुछ विश कर सकता हूँ तो और कुछ इंटरेस्टिंग भी मांग लें, ये सब तो ठीक है, ये तो सब मांग ही लेते हैं. ये गाड़ियाँ बड़ी पसंद है. Oh, wow. तो हाँ, मैं कोई एक अपनी फेवरेट कार मांग लूँ ऐसी कोई. And what is your favorite car? काफ़ी हैं. There is a car called a Rolls Royce Ghost. बड़ी महंगी है तो मैं मांग ही सकता हूँ चीनी से तो नहीं. हाँ, but there are quite a few cars. Yeah, I love cars. I mean, right. Yeah. But जिस स्पीड से आपका सक्सेस जा रहा है किकू इतने सालों से, I'm sure वो कार भी आपके घर के आगे जरूर खड़ी मिलेगी हमें बहुत जल्दी. मुझे क्या करना है यार, मोगैम्बो खुश हो, दुखी हो, let him go to hell. Yeah, I can just talk to my hand. Okay. If Kiku Sharda, the comedian, is given the challenge to transform these Bollywood dialogues in his style of humor, how would he do that? My first dialogue is, Sara Shahar Mujhe Lion Ke Naam Se Janta Hai. We want a little humor from you for sure, please. लीजिए, इसमें क्या है, इसमें कोई बड़ा बात है नहीं. क्या है, लायन है, शेर होता है, पता है आपको? और शेर क्या होता है, वो जो सिद्धू जी मारते रहते हैं, सुना होगा आपने. वो तो मारते हैं लेकिन फिर भी जिंदा रह जाता है, क्योंकि क्या, शेर है. ये तो सारा शहर हमें लायन के नाम से जानता है. लायन इज शेर इज ए टाइगर. नो, टाइगर इज नॉट ए लायन, लायन इज नॉट ए टाइगर. कंफ्यूजिंग हो गया. टाइगर दूसरा है, जो टाइगर जिंदा है वो जिंदा भी है लेकिन टाइगर अभी कहीं गया हुआ है. आपको पता होगा अभी कहां गया है टाइगर. खैर छोड़िए, रहने दीजिए. ब्रिलियंट. नेक्स्ट इज मोगैम्बो खुश हुआ. देखिए अभी मोगैम्बो जो है ना, मोगैम्बो जो है वो खुश हुआ, उसको बड़ी खुशी हुई, उसको बड़ा अच्छा लगता है. ओके, तो मोगैम्बो कैन जस्ट टॉक टू माय हैंड. ओके, बिकॉज़ आई डोंट रियली केयर कि वो खुश हुआ कि नहीं हुआ, बिकॉज़ मोगैम्बो के इमोशन से मुझे क्या लेना देना. मोगैम्बो अपनी लाइफ जाने, अपना जाने, मुझे क्या करना है यार. मोगैम्बो खुश हो, दुखी हो, लेट हिम गो टू हेल. आई कैन जस्ट टॉक टू माय हैंड. ओके, आई वॉज वेटिंग फॉर दिस. एंड बाय द वे, मैं अपनी ऑडियंस को ये बता दूं कि ये बिल्कुल स्क्रिप्टेड नहीं है. हमने इन्हें कुछ नहीं बोला था कि इस तरह के डायलॉग हम इन्हें पूछने वाले, बट ही इज डूइंग इट विदाउट अ प्रायर स्क्रिप्ट इन हिज हैंड एंड दिस स्पॉन्टेनियस माइंड. सो हैट्स ऑफ टू यू किकू फॉर दैट. थैंक यू वेरी मच. मैं आपसे कुछ कहने के लिए, आप, मैं जो कह रहा हूँ आप रिपीट कीजिए. ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची, ऊंच ऊंची ऊंट की. माय गॉड. ऊंचा, ऊंट ऊंचा, ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची. ओके, मैं बोलूं साथ साथ में? हाँ बोलिए. ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची, ऊंच ऊंची ऊंट की.
पूछ उठी ऊंची ऊट की ऊंची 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 नहीं ऊंची तो हमें जाना है नहीं. दैट्स अ ब्रिलियंट टंग ट्विस्टर फॉर मी. अभी आप ऊंट ऊंचा ऊंट की पीठ ऊंची ऊंट की पीठ पीठ ऊंची ऊंट की पूछ पूछ ऊंची ऊंट की पूछ ऊंची ऊंट की. आई कांट डू दिस. और जरा तेजी से एक बार कोशिश कीजिए. ऊंट ऊंचा ऊंट की पीठ ऊंची ऊंट पूछ ऊंची ऊंट की. इतना स्लो नहीं. एनीवे नॉट बैड नॉट बैड गुड ट्राई गुड ट्राई. थैंक यू थैंक यू. कैन आई से दिस. बेटी वेंट टू बाय अ बिट ऑफ बटर. द बिट ऑफ बटर वाज अ बिट बिटर. सो बेटी वेंट टू एक्सचेंज द बिट ऑफ बटर फॉर अ बेटर बिट ऑफ बटर. कैन आई हैव अ कॉफी ब्रेक विद यू. आई कैन आई ओनली रिमेंबर वेरी बोर बिट ऑफ बटर दैट्स इट. आई डोंट नो व्हाट टू से. चंदू के चाचा ने चंदू की चाय चांदनी रात में चांदनी की तुम्हें चटनी चटाई. ये मैं कोशिश कर सकती हूं. चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई. सीशेल सीशेल तो सीशेल उन्होंने कहा उन्होंने लंबा चौड़ा नाम बताया इस डायलॉग के रिटर्न में. इन्होंने मुझसे इनडायरेक्टली बदला नहीं लिया लेकिन आपने अच्छा खेला. आई मीन गुड गुड. Thank you so much, Kiku, and thank you very much for coming on the show. Thank you very much. We hope you enjoyed as much as we enjoyed your company. I did. I had a fantastic time, and thank you for asking me questions which are sometimes. मुझे खुद को लगता है कि ये एक कोई message मैं किसी तरीके से audience तक भी पहुँचाऊँ. अगर जो लोग मुझे प्यार करते हैं, मुझे देखना चाहते हैं, fans हैं, तो actually मैं तो कई बार मुझे fans word भी बड़ा अजीब सा लगता है. These are people who love my work, but fans कहकर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं अपनी ओर attract कर रहा हूँ एक crowd को. वैसा नहीं. But the people who really genuinely like to see what I do, I am responsible towards them. I so many times think scripts के अंदर चीज़ों के अंदर I change lines है ये वो कि मैं कोई गलत बात या कोई गलत मैसेज पहुँचाना नहीं चाहता. Because you love me so much, tomorrow what I do. जैसे आपने कहा कि जैसे अब टॉक टू माय हैंड भी लोग फॉलो करते हैं, पर कभी कभार ऐसे भी मुझे मॉल में मिलते हैं आपको मेरी बेटी मेरा बेटा सब टॉक टू माय हैंड करें. यू जस्ट टोल्ड मी योर डॉटर डज इट. माय डॉटर डज द सेम एंड आई या सो आई गेट अ लिटिल दिस थिंग के आई डोंट नो मैं कोई सही मैसेज पहुंचा रहा हूँ कि कुछ गलत तो नहीं कर रहा. लेकिन ये मस्ती में है. इट्स अ फन थिंग. यू नो ऑब्वियसली देर आर माई किड्स ऑल्सो. नॉट दैट दे टॉक टू मी ब्यूटिफुली ऑल द टाइम. कई बार अजीब अजीब सी बातें करते हैं मुझसे. तो सब मस्ती की बात है. बट I always wanted to kind of, you know, even send out a message. अगर मैं कुछ भी कहता हूँ तो सही रहे, लोग अगर follow करें तो कोई अच्छी चीज़ करें. तो yeah, I mean, thank you for the platform. Thank you for the place where I am given a chance to speak to my fans, to the audience that likes me, wants to see me. So, It is truly an honor for us, Kiku, trust me. It's our pleasure to have called you here and have this interactive session with you. Thank you, and thank you for the coffee. Loved it. Thank you very much. देखो एक छोटी सी गिफ्ट हम आपको भेंट कर रहे हैं सिंस ये एक स्पिरिचुअल थीम है. मेट एनलाइटन्स योर हाउस ब्रिंग्स मोर पीस सेरेनिटी अराउंड एंड मे यू ऑलवेज बी ब्लेस्ड विद दिस टैलेंट दैट यू मेक मिलियंस लाइक मी लाइक द वंस हु आर वाचिंग दिस शो लाफ ऑल द टाइम थ्रू योर एक्ट. थैंक यू वेरी वेरी मच एंड आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट टू कंटिन्यू डूइंग व्हाट आई एम डूइंग एंड आई होप आई कैन मेक पीपल लाफ and have a smile on everyone's face all the time. Thank you. Our love and light to you. Thank you so much. Thanks, Shruti. Thanks.